चिंगारी कोई भड़के तो सावन उसे बुझाए, सावन जो अगन लगाए उसे कौन बुझाए, तो उसे कौन बुझाए। कैसा लगा आपको ये गाना? बहुत प्यारा गाना है ना। जैसे ये गाना प्यारा है वैसे ही मैं जो इंस्ट्रूमेंट पकड़ा हूँ हाथ में, ये भी वैसा ही प्यारा इंस्ट्रूमेंट है। बहुत बढ़िया इंस्ट्रूमेंट है, वेरी रेयर इंस्ट्रूमेंट। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट में जो गाना गाया ये जो इंस्ट्रूमेंट में प्ले किया गाने के साथ, अगर ये गाना को आप माइन्यूटली सुनेंगे, चिंगारी कोई भड़के, बढ़िया से सुनेंगे हेडफोन लगा के, और कहीं भी आप अच्छे से पूरा साइलेंसली सुनेंगे बैकग्राउंड म्यूजिक, आपको पता चलेगा इंस्ट्रूमेंट का साउंड। तो ये बहुत बढ़िया इंस्ट्रूमेंट है। ये मैंने बोल देता हूँ कि ये एक लैटिन अमेरिकन परकशन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। इसका नाम है गुइडो। इसका नाम क्या है? गुइडो, GUIRO, गुइडो। तो ये बहुत बढ़िया इंस्ट्रूमेंट है। आप लोग इसको देखिए और आप लोग मतलब जो म्यूजिक को फेवर करते हैं, थोड़ा सा भी इस टाइप का इंस्ट्रूमेंट खरीदिए, बजाइए, प्ले करिए, आनंद लीजिए। चलिए इंस्ट्रूमेंट को थोड़ा प्ले करके देखते हैं कैसे बजाते हैं इसको। तो बहुत अच्छा लगा कि नहीं? इंस्ट्रूमेंट बढ़िया इंस्ट्रूमेंट है, मेरे को तो बहुत अच्छा लगता है इंस्ट्रूमेंट। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट मैंने आपको दिखाया, उसके बाद अगला वीडियो में आपको कौन सा इंस्ट्रूमेंट इनमें से दिखाऊँ, आप लोग भी कमेंट लिख के बताइए। आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा लगा तो शेयर कर लीजिए। तो तब तक के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। Thank you.